ठंड की खांसी रात में सोने नहीं देती तो ग्रिंटा डीएक्स चंद मिनटों में राहत दे सकता है। इस सिरप में डेस्ट्रोमेथोर्फेन और क्लोरफेनामाइन होता है जो एक खांसी को दबाता है और दूसरा एलर्जी को रोकता है। यह सिरप सूखी खांसी, एलर्जी, खांसी, सर्दी, जुकाम, गले की खराश, नाक बहना, छींक, रात की खांसी, धूल से होने वाली एलर्जी में बड़ी मदद करती है। बड़ों में 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार, बच्चों को डॉक्टर की सलाह अनुसार दिया जाता है। कभी कभी सुस्ती, चक्कर आना, सूखापन या मतली हो सकती है, ये इसके साइड इफेक्ट है। खांसी 3 दिन से ज्यादा हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। बिना डॉक्टर के सलाह से सिरप को न पिए। वीडियो उपयोगी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।